दोस्तों, सर्दियों के मौसम में अधिकतर लोग खांसी से पीड़ित। खांसी के इलाज के लिए घर में मौजूद है असरदार उपाय। सर्दियों में बेवजह बाहर जाने से बचें। सर्दियों का मौसम शुरू होते ही खांसी की समस्या बढ़ गई है। खांसी से वैसे तो कोई गंभीर खतरा नहीं है, लेकिन इससे आपका सामान्य कामकाज प्रभावित हो सकता है। कई बार खांसी से पैदा हुआ बलगम गले और सीने में जमा हो जाता है, जिससे ज्यादा तकलीफ होती है। अगर इसका इलाज न किया जाए तो अन्य समस्याओं का खतरा बढ़ सकता है। बेशक खांसी के इलाज के लिए कई दवाएं मौजूद हैं, लेकिन कुछ घरेलू उपचारों के जरिए भी आप इस समस्या से राहत पा सकते हैं। तरल पदार्थ पिएं। बहुत सारे तरल पदार्थ पिएं। यह अटपटा लगता है, लेकिन यह सलाह काम करती है। तरल पदार्थ बलगम को पतला करने में मदद करते हैं। विशेष रूप से गर्म तरल पदार्थ छाती और नाक में बलगम को बाहर निकालने में मदद कर सकते हैं। यह बेचैनी को दूर कर सकता है, जिससे आपको अपने लक्षणों से थोड़ी राहत मिल सकती है। आप पानी, चिकन सूप, गर्म सेब का रस और काली या हरी चाय पी सकते हैं। ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करें। भाप बलगम को ढीला करने और कंजेशन को साफ करने में भी मदद कर सकती है। अपनी जरूरत के हिसाब से आप घर पर ही स्टीम रूम या ह्यूमिडिफायर बना सकते हैं। आप अपने स्थानीय दवा की दुकान पर एक ह्यूमिडिफायर भी ले सकते हैं। कूल मिस्ट ह्यूमिडिफायर भी एक विकल्प है। आपको रात में ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करना और इसे अपने बिस्तर के पास रखना फायदेमंद हो सकता है। गर्म पानी की भाप लें। अपने सिंक में एक बड़ा कटोरा रखें और इसे गर्म पानी से भरें। एक बार जब यह भर जाए तो कटोरे के ऊपर झुक जाएं। अपने चेहरे के चारों ओर भाप को फंसाने में मदद करने के लिए अपने सिर पर एक हाथ तौलिया रखें। भाप में कितने समय तक बैठना है, इसके लिए कोई निर्धारित दिशा निर्देश नहीं है। यदि किसी भी समय गर्मी अत्यधिक हो जाती है या आपको असहज कर देती है, तो अपने आप को भाप से हटा दें। शहद का इस्तेमाल करें। 2007 के एक अध्ययन में शोधकर्ताओं ने इस बात के प्रमाण मिले कि खांसी से राहत के लिए शहद पारंपरिक दवा की तुलना में अधिक प्रभावी हो सकता है। आप खाद्य दुकानों पर एक प्रकार का शहद खरीद सकते हैं। बस हर कुछ घंटों में एक चम्मच लें, जैसे आप खांसी की दवा लेते हैं। हालांकि आपको उन बच्चों को शहद नहीं देना चाहिए। एसेंशियल ऑयल का प्रयोग करें। कुछ एसेंशियल ऑयल छाती में बलगम को ढीला करने में मदद कर सकते हैं। पेपरमिंट ऑयल और नीलगिरी के तेल का उपयोग नेचुरल डिकॉन्गिस्टेंट के रूप में भी किया जाता है। आप तेल की कुछ बूंदों को गर्म स्नान या गर्म पानी की कटोरी में भी मिला सकते हैं, ताकि गंध हवा में निकल जाए। स्मोकिंग से बचें। स्मोकिंग न करना और सेकंड हैंड धुएं से बचना इससे राहत पाने का बेहतर उपाय है। स्मोकिंग और सेकंड हैंड धुएं के कारण शरीर अधिक कफ और बलगम का उत्पादन करता है। जलन से बचें। रसायन, सुगंध और प्रदूषण नाक, गले और निचले वायुमार्ग में जलन पैदा कर सकते हैं। इससे शरीर में अधिक बलगम बनने लगता है। बेहतर इस प्रदूषण के मौसम में घर के अंदर ही रहें। गर्म पानी से नहाएं। भाप से भरे बाथरूम में बिताया गया समय नाक और गले में बलगम को ढीला और साफ करने में मदद करेगा। नाड़ी को गर्म पानी चेहरे पर लगाने से भी साइनस के दबाव से राहत मिल सकती है। खाने पीने का रखिए ध्यान। ऐसे खाद्य पदार्थों से परहेज करें जो एसिड रिफ्लक्स का कारण बनते हैं। एसिड भाटा कफ और बलगम में वृद्धि का कारण बन सकता है। ऐसे खाद्य पदार्थों से बचना चाहिए और उचित प्रबंधन के बारे में डॉक्टर से पूछना चाहिए। हवा को नम रखना। शुष्क हवा नाक और गले को परेशान करती है, जिससे अधिक बलगम स्नेहक के रूप में बनता है। बेडरूम में कूल मिस्ट ह्यूमिडिफायर रखने से बेहतर नींद को बढ़ावा मिल सकता है। नाक साफ रहती है और गले में खराश से बचाव होता है।